जय श्री राम सभी को। तो आप देख सकते हैं ये हमारा AIV अपरेटस है, एग्रीगेट इम्पैक्ट वैल्यू 83 पार्ट 4। और आपको हम प्रोसेस बताएंगे इसका पूरा। और ये जो हमारा सिलेंडर है, जो सिलेंडर की जो डिप्थ होती है, हाइट होती है, वो होती है हमारी 50 mm और डाया 75 mm। और ये हमारा बड़ा वाला सिलेंडर है, इसकी हाइट भी सेम ही है 50 mm और इसकी जो डाया है वो है 102। और जो आप ये हमारी टैंपिंग रोड, इस टैंपिंग रोड की हाइट है 230 mm, इसका डाया है 10 mm। इसको हम टैंप करते हैं। और ये हमारा अगला, इसको जो छोड़ने के ऊपर से छोड़ते हैं, फॉल इन हाइट से जो इसकी हाइट है वो 380 ±5। इसमें हमारा पूरा प्रोसीजर बताया है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। थैंक यू।